अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल द आर्ट ऑफ कुकिंग। आज की वीडियो में हम आलू पालक के पकोड़े बना रहे हैं। उसके लिए 1 कप हमें बेसन चाहिए, 3 से 4 हरी मिर्चें और 2 से 3 चुटकी अजवाइन और साबुत ज़ीरा वो हम इसमें ऐड कर रहे हैं। खुश्क धनिया जाएगा इसमें 1 टेबल स्पून, 1 दरमियाने साइज़ की प्याज और 1 प्लेट जो है पालक के पत्ते जो हैं वो हमने काट कर लिए थे। 1 गठी तकरीबन है, 1 टेबल स्पून सूरज मिर्च, 1 टेबल स्पून जो है इसमें हल्दी जाएगी, 2 टेबल स्पून हम इसमें नमक ऐड करेंगे, और बारीक स्लाइसेस में काटे हुए हम इसमें आलू ऐड करेंगे। ये तकरीबन 2 से 3 आलू हैं। इन चीज़ों को मिक्स करके थोड़ा सा पानी डाल के इन चीज़ों को मिक्स करेंगे ताकि जो हमारा जो बैटर है वो अच्छे से बन जाए। ये हमने सारी चीज़ें जो है वो मिक्स कर ली हैं। ये हमारा जो अभी डो है वो रेडी हो चुका है। अभी हम जो इसको फ्राई करेंगे, एक कढ़ाई में ऑयल लेंगे, इतना ऑयल लेंगे कि जो हमारे पकोड़े हैं वो इसमें डिप हो जाएं, अच्छे से जो है कुक हो जाएं। इसमें ऑयल गर्म होने पर हम इसमें जो है वो अपने पकोड़े ऐड कर देंगे। एक साइड से हल्का सा जो है कलर देंगे, फिर दूसरी साइड चेंज करेंगे इसकी। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलें जी, इसकी साइडें चेंज कर दी हैं। इस तरह आप दोनों तरफ से हल्का सा जो कलर दे लेंगे। इस तरह देखिए माशाल्लाह कितना प्यारा कलर आया, बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी जो है वो आलू पालक के पकौड़े हैं। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।